वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो? ज़ूम में मैं स्मार्ट आता हूँ। तो आई होप आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको अच्छी लगी तो आपको पता है आपको क्या करना है। आपको करना है कमेंट में बताना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। दूसरा, आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है, और सब्सक्राइब तो आपने कर ही दिया होगा। नहीं किया यार, कर दो, ये सिर्फ वाला बटन इसलिए दिया होता है और ये बिल्कुल फ्री है। तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए मेरे साथ, और बेल का आइकन दबा देंगे तो आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलेगी। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, उस वक्त तक अल्लाह हाफ़िज़।